गांव का एक किसान अपने पुराने लेकिन मजबूत ट्रैक्टर के साथ मेहनत करता था। शहर से एक बिजनेसमैन आया चमचमाते ट्रक में। वो घमंड से बोला, अरे इस छोटे से ट्रैक्टर में क्या ताकत है, असली पावर तो मेरे कक में है। फिर शुरू हुआ मुकाबला। नदी पार करनी थी, अनाज की बोरियां पहुंचानी थी। ट्रक जैसे ही कीचड़ में पहुंचा धंस गया। बिजनेसमैन गुस्से से चिल्लाता रह गया, लेकिन किसान का ट्रैक्टर धीरे धीरे मजबूती से आगे बढ़ा और अनाज सुरक्षित नदी पार पहुंचा दिया। गांव तालियों से गूंज उठा। किसान मुस्कुराया और बोला, ताकत मशीन में नहीं, नेक काम और जमीन से जुड़ाव में होती है। जीत हुई किसान और उसके ट्रैक्टर की, और हार गई बिजनेसमैन की घमंड भरी सोच।